मुंह फुला ले। गधा का तेरा लौकी दूं? दूं? बड़ा वाला क्या बोलती है? बोलियो। हैं? जय श्री राम। जय श्री राम कर रही है। राम कैसे बोलो? हम ऐसे बोले थे तो राम जी के पास आ गए। अच्छा तो जय श्री राम। फिर से बोलो। जय श्री राम। हाँ हम कैसे सोएंगे? हम गद्दा लेते हैं, पानी में चले जाएंगे। हाँ पानी में चले जाएंगे हाय तो देख डूब लो। जाएगी तू वहाँ पे। हाय देख लो। डूब गई, काशी डूब गई। नहीं हम मान जिए तो ऐसे नीचे जाते हैं, फिर अंदर चले जाते हैं, अंदर से उठ जाते हैं। अरे बाप रे, ये हनुमान जी है भाई। हनुमान जी हो? अरे उड़ रहे। जय जय श्री राम बोलो। जय श्री राम। हाँ आज से तुम्हारी बारी है उड़ाने के लिए। जा रहा हूँ मैं। बाय बाय टाटा टाटा सी यू। सी यू। भी लेके जा रहा हूँ। ये हाँ। इसको लेते? इसको ले जाऊँ? हाँ। क्या करूँगा इसको ले जाके? जय जय श्री राम। हाय मेरे के लिए हम बाय माता पिता तो जय जय श्री राम बाय। बोलना हुआ है। ओ तेरी की माता। नहीं हम लोग मान जिए इसको दादा लेते उठ जाते हैं। अरे बाप रे, माता पिता पे जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हो? माता पिता पे खड़ा आ होके गए। बताओ कहाँ पे जा रहे हो? माता पिता पे क्या करने जा रहे हो? जय जय। हैं? माता पिता तो है जय जय करने आते। माता पिता को जय जय करने आ गए आप? हाँ। अच्छा। गली गली का बच्चा बोला जय श्री राम। मीन्स माता से हैं? क्या भूल गए? भूल गए? माता पिता? हाँ मुझे तो है ऐसे हमारा दादा दादा तो हाँ लेते वो लेते। अच्छा। अरे सच्ची ना रे। हैं? दो कौन आ गया? सच्ची ना रे। चिल्ला रहे हैं? हाँ। जय श्री राम बोल रहे हैं। जय